अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि सब बेकार वाफियत होंगे। मैं हूं आपका दोस्त शाहनवाज। आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज की जो वीडियो है वो जी उमर अब्बास भाई के जानवरों की। इनके पास स्पेशल छोटी बच्चे होते हैं जी, 3-3, 4-4 महीने की नर मादियाँ अमृतसरी बीतल में। इनसे आप रब्ता कर सकते हैं। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉड फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉड फार्म, फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉड फार्म के नाम से, उसे भी ज्वाइन करें, फॉलो करें। इंशाल्लाह अच्छे अच्छे जानवरों की आपको वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। पूरी लाट का पैकेज मिलेगा लास्ट में, वीडियो एंड तक देखें। पैकेज जो है वो आपको माकूल मिलेगा। सलाम अलैकुम अब्बास भाई। वालेकुम अस्सलाम। किन्ने ने बच्चे इस टाइम आप ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? टोटल 9 ने। 9 ने नर, किन्ने ने मादियां किन्नियां ने? 2 नर ने ते 7 पट्ठा ने। 2 नर 7 पट्ठा। 7 पट्ठा। नंबर अपना शेयर करो तो सानू एक एक जेड़ा ना जानवर दो करके लाट दिखाओ ते पूरी जेड़ी ना लाट दा रेट दसना। नंबर 0318 25 18 101 0318 25 18 101। कॉल नंबर व्हाट्सअप नंबर इसी पर है। ले आए जी, दो करके ले आए, फिर पूरी लाट का रेट जो है वो लास्ट में दे। हाँ जी भाईजान, ए जेड़े नर मादी ने? नहीं, मादियां ने। दोवें मादियां ने। हां जी। कितनी एज है इन्हां दोवां दी? एज इन्हां दी 5-5 महीने। 5-5 महीने। हां जी। ते जोड़ी दा की रेट करोगे? जोड़ी दा 60000। प्यार मोहब्बत कितनी? 60000 च कितनी? 55000 कार दिसा। और गुंजाइश करोगे ਇਹਦੇ ਚੋਂ? गुंजाइश हो जैसी प्योर अमृतसरी बीतल दे विच ना होवे तो बाई जी डबल पैसे दिसा। अच्छा जी, 55,000 में से मजीद गुंजाइश आप करेंगे? हो जासी। छोड़ें, जोड़ी को छोड़ें जी। ये जी फर्स्ट जोड़ी है, आप चेक कर लें माशाल्लाह। 55,000 में से थोड़ी बहुत गुंजाइश जो है वो हो जाएगी। शाम का टाइम हो गया है तो अंधेरा काफ़ी हो रहा है, इसलिए दो करके आपको दिखा रहे हैं जी। हाँ जी भाईजान, जोड़ी नंबर 2 दोवें मादियां ने? दोवें मादियां। कितनी एज है दोवां दी? 5-5 महीने। 5-5 महीने। की मोल करेगा जोड़ी दा? मोल इन्हां दा 55,000। 55,000 जोड़ी दा। हां जी। प्यार मोहब्बत कितनी है 50,000 ਦੀਆਂ ਹੋ ਜਾਸ। 50,000 ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ गुंजाइश है? 50,000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ फाइनल है? और कुछ जेड़ा थोड़ा बहुत होया वो कार दिसा है। थोड़ी बहुत गुंजाइश हो जाएगी। ठीक हो जी। जोड़ी नंबर 2 है जी, एक ब्लैक डब्बे में और एक ब्लैक में। छोड़ें जोड़ी को। ये जी जोड़ी नंबर 2 जा रही है, चेक कर सकते हैं जी। बाकी रब्ता आपने करना है जी अब्बास भाई से। लाट का रेट आपको लास्ट में मिलेगा। हाँ जी भाईजान, ये भी दोवें मादियां ने? हाँ जी, दोवें मादियां। इन्हां दी कितनी एज है? 5-5 महीने। 5-5 महीने। ते इन्हां दा की मुल करेगा? इन्हां दा करदे पे 55,000। प्यार मोहब्बत कितनी? 50,000 दी। और गुंजाइश? और गुंजाइश जेड़ी को 1000 अद्धे दी कार दिसा। 1000 अद्धे दी होर हो जाएगी। हाँ जी। चलो नंबर 10 अपना। 0318 0318 25 18 25 18 101। ठीक हो गया, आन दे जी। जोड़ी नंबर 3 है जी माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं। बाकी रास्ता आपने करना है जी बास भाई से। लास्ट में जो है वो रेट आपको लाट का पूरी का देंगे। अच्छा बास भाई, ये कान नहीं पकड़ने दे रही, ये नंबर 7 पर है। 7 नंबर। यदि कितनी उम्र है? ये भी 5 महीने। 5 महीने एज है जी इसकी। ठीक हो गया जी। हाँ जी। अच्छा उमर भाई, ये की रेट करोगे? ਇਹਦਾ रेट करदे पे जनाब 30,000। प्यार मोहब्बत 27,000 हो जास। ये होर गुंजाइश है? और गुंजाइश ही हो जास। और भी गुंजाइश हो जाएगी। उम्र कितनी? 5 महीने। 5 महीने। ठीक है जी, अगले 2 ले आए। हाँ जी भाईजान, लास्ट है 2 बच्चे ने। हाँ जी। नार ने दोवें? दोवें नार। इन्हां दी कितनी एज है? एज ਇਹਦੀ 5 महीने है। ठीक हो गया। 3.5 महीने। 3.5 महीने। हाँ जी। जोड़ी का की मुल करोगे? जोड़ी का करदे पे 70,000। प्यार मोहब्बत कितनी? 65,000 दी हो जास। ਇਹਦੇ ਚ ਹੋਰ ਗੁੰਜਾਇਸ਼? और गुंजाइश हो जास। नंबर दसो अपना। 0318 0318 25 18 25 18 101। जोड़ी न छो। ये जी आपको उमर अब्बास भाई के जो हैं वो बच्चे दिखाए हैं जी। ये दोनों नर हैं जी, लाट के साथ ही आपको मिलेंगे। तो अभी पूरी लाट का जो है वो रेट लेंगे अब्बास भाई से। आपको एक एक जोड़ी का जो है वो रेट लेकर दिया है जी। इकट्ठे करें, इन सबको इकट्ठे करें। शाम का टाइम हो गया जी, अंधेरा हो गया है, तो जाके वीडियो अच्छी बनी होगी। उमर अब्बास भाई, टोटल 9 जानवर ने, 2 नर 7 मादियाँ। हाँ जी। अच्छा, ये जो है 9 के 9 अगर कोई पुट्ठे के हिसाब से ले तो क्या रेट करेंगे? पुट्ठे के हिसाब नाल दे दिसा है 26,000। 26,000। इसमें गुंजाइश कितनी है 26,000 में से? गुंजाइश 1000 और छाड़। 25,000। 25,000 मजीद गुंजाइश करेंगे और कार लिसा। नंबर बताएं अपना। 0318 0318 25 18 25 18 101। 25 18 101। कॉल नंबर व्हाट्सअप नंबर दोनों इनके हैं जी। रब्ता आपने करना है जी अब्बास भाई से। जानवर सारे इस बार तोहफे लाए के आए हैं। जानवर माशाल्लाह सारे ही अच्छे हैं माशाल्लाह। तो ये आपको अब्बास भाई के जानवर दिखाए हैं जी। तो आपने करना है जी अब्बास भाई से रब्ता। मज़ीद
जो अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसी के साथ शाहनवाज़ को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।